गाइस आज बना है पूड़ी, आप देख सकते हैं, और ये बना है छोले। जूम करके दिखाते हैं, मिक्स करके ये पूड़ी, ये छोले और ये प्याज। ये कौन खाएगा? फ्रीज में तुम खाएगा? नहीं खाएगा प्याज। अच्छा, तो फिर मैं खाऊंगा ये सारे पूड़ियाँ और ये सारे छोले और ये सारे प्याज और दही भी। पूरी